वारना का काफ स्टार्टर करके आया है अपने फार्म पर, जो कि 2 बछियाँ पर अपन इस साल ट्राई करेंगे कि कैसा रिज़ल्ट है। आज 27 फरवरी है और वज़न चेक कर लिया है हमने। जो इस फीड के जो आते हैं, न्यूट्रिशन बोल दो आप, सेल्समैन बोल दो, उन्होंने वज़न किया है बछिया का। इसका 81 किलो निकला है 60 दिन के अंदर, और इसका अभी 1 महीने के अंदर 48 किलो वज़न है। अब हम 1 महीने के बाद इनको चेक करेंगे कि कितना इनका बॉडी वेट बढ़ा है, क्योंकि जब हम गोदरेज का दे रहे थे उससे भी काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिल रहा था, लेकिन अब इसके साथ जुड़े तो इनका देखते हैं कैसा रिज़ल्ट रहता है। तब तक के लिए सभी को जय श्री राम, वंदे मातरम।